ये मेरे पीछे देख रहे हो? अब देखना, ये यहाँ पे खेत है। अभी मैं घुमा के दिखाता हूँ आपको एक चीज़। भाई ये है पोर्चुगल, ये और सामने दिख रहे हैं आपको खेत। और यहाँ पे पूरी सिटी को बचाने के लिए इन्होंने यहाँ से नहर के दरवाजे खोल दिए, और जितने जितने खेत इस वैली के अंदर है ना, वो सारे के सारे डुबा दिए हैं। तो अब एक चीज़ बताओ, इसके लिए भी क्या हम मोदी जी को और बीजेपी को ब्लेम करेंगे क्या? कमेंट सेक्शन में बताना कि ये यूरोप में आई बाढ़ के लिए जो सड़कों में सीवर के ढक्कनों से पानी आ रहा था बाहर, और ये जो खेत डुबा दिए हैं, इसके लिए हम किसको ब्लेम करें? इंडिया के अंदर जो बीजेपी की गवर्नमेंट है या मोदी जी को? कमेंट सेक्शन में बताना भाई।